अगर तुम अपनी वीडियो में ये 3 साउंड इफेक्ट्स इस्तेमाल नहीं करते तो खुद को वीडियो एडिटर कहना छोड़ दो। नंबर 1, पुश SFX। ये साउंड इफेक्ट ट्रांजिशन और स्पीड रैम्प्स को स्मूथ और प्रोफेशनल बनाता है। नंबर 2, इम्पैक्ट बेस। ये साउंड इफेक्ट हर कट को वजन देता है और एडिट तुरंत पावरफुल दिखने लगता है। नंबर 3, क्लिक या स्वाइप। ये साउंड इफेक्ट टेक्स्ट रिवील्स, पॉपअप्स और UI एडिट्स के लिए बिल्कुल सही है। अगले एडिट में ये 3 साउंड इफेक्ट्स इस्तेमाल करो, फर्क खुद महसूस होगा।